खाओ खाओ, चीटो खाओ तभी ना सीखोगी। खाओगी तभी ना, जल्दी जल्दी बड़ी होगी तो हम लोग ट्रेन से घूमने चला जाएगा। चम्मच उठाओ बेटा हाथ में, उठाओ तो, चम्मच उठाओ। हाँ अब चम्मच में चावल उठाओ, छोटा छोटा उठाओ बेटा चावल। हाँ उसी को उठाओ। नहीं उठा। उठेगा बेटा, उठेगा, कोशिश करोगी तो उठेगा। हाँ मुँह में डालो। अब फिर उठाओ, फिर उठाओ बेटा चावल, सारा फिनिश करना है बेटा। हाँ उठाओ, हाँ उठाओ। नहीं उठा। उठेगा बेटा, उठेगा, कोशिश करके उठाओ। उठाओ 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 उठाओ, उसी को उठाओ। हाँ उठाओ, कोशिश करो बेटा तब उठ जाएगा। हाँ देखो उठ गया ना। अब खाओ, हाँ खाओ। नहीं उठा। बाबू ऐसे ही सीखते हैं। खाओ खाओ, छीटो तभी ना आएगा। हाँ खाओ। हाँ हाँ मेरा बेटा।